तो काफ़ी समय से सोच रहा था इसे लेने का और आज फाइनली ये मेरे पास आ गया है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। हेलो गाइस, मैं हूँ देवकर नगराज और आज का व्लॉग थोड़ा ख़ास होने वाला है क्योंकि फाइनली आ गया है मेरा वायरलेस माइक। और दोस्तों काफ़ी समय से सोच रहा था इसे लेने का और आज फाइनली ये मेरे पास आ गया है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो ये है बॉक्स, इसको मैंने ऑनलाइन मंगाया था और पैकेजिंग तो ठीक ही लग रही है। देखते हैं इसके अंदर क्या क्या हमें मिला है। कैशबैक का कार्ड मिला है इसमें 50 रुपये का। वाह! तो देखिए दोस्तों, ये हमारा आ गया फाइनली माइक और ये K9 है, मॉडल है और वायरलेस माइक्रोफोन है। अब देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिला है। ये देखिए, ये हमारे आ गए हैं माइक और अब इसी से बनाएंगे हम व्लॉग। हमारे जितने भी व्लॉग बनेंगे इस माइक का यूज़ करेंगे हम। इसमें डिवाइस दिया हुआ है, यह है ट्रांसमीटर। इसी से दोनों ये माइक कनेक्ट करेंगे और ये है हमारा माइक। कितना सुंदर लग रहा है। इसमें दो माइक है, ये दो माइक है और एक ट्रांसमीटर है। और साथ ही आई है इसका मैनुअल। खैर मैनुअल तो कोई पढ़ता नहीं है, लेकिन जो नए रहते हैं उनको ये पढ़ना चाहिए, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और इसके अंदर है इसका चार्जर, क्योंकि चार्जिंग के बिना आप चलाएंगे कैसे। तो इसके अंदर दिया है छोटे से बॉक्स के अंदर, ये दिया है चार्जर केबल। इसी से ये दोनों माइक चार्ज होंगे और ये ट्रांसमीटर भी इसी से चार्ज होंगे। तो दोस्तों हमने माइक को कनेक्ट कर लिया है और आप जो ये आवाज़ सुन रहे हैं ये इसी माइक की है। अगर आपको ये आवाज़ साफ सुनाई दे रही है और अच्छी लग रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप भी यूट्यूब या व्लॉग बनाते हैं तो ये माइक आपके लिए डेफिनेटली अच्छा साबित होगा। तो दोस्तों आज का ये हमारा व्लॉग यहीं ख़त्म होता है अनबॉक्सिंग का, और आज हमने वायरलेस माइक का अनबॉक्सिंग किया। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड नाइट।